आपको दिखा रहा हूँ ग्रीन लाइन एक्सप्रेस जो कि जा रही है 6053 लीड कर रहा है। ग्रीन लाइन एक्सप्रेस जा रही है डाउन ट्रैक पर, और दूसरी जानिब आप देख सकते हैं इस वक्त 41 अब काराकोरम एक्सप्रेस जो कि तकरीबन 1 घंटा 20 मिनट लेट है, इसको HGMU 30 लीड कर रहा है। ये आप देख सकते हैं 8211